अर्न ऑनलाइन। तो गाइस कैच पर नया यूट्यूब वीडियो टास्क आ गया है। इसका क्या एंटर द कीवर्ड रहेगा, इसका क्या करेक्ट आंसर रहेगा, सब चीज़ें बताऊंगा, क्लेम करके भी दिखाऊंगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। तो गाइस आपको यहाँ पर एंटर द कीवर्ड डालने से पहले आपको नीचे दे रहेगा ये वाला वॉच वीडियो। आपको 2-3 मिनट का फुल वीडियो वॉच करना है। उसके बाद ही यहाँ पर आपका एंटर द कोड वाला ऑप्शन खुलेगा। तो आज का हमारा कोड होने वाला है DERVATIVE। तो गाइस आज का हमारा अर्न ऑनलाइन कैश कोड होने वाला है डेरिवेटिव। चेक आंसर पे क्लिक करो। बिंगो द टास्क इज कंप्लीट। तो गाइस बिल्कुल सेंस था। ऐसी कैट्स पर नया यूट्यूब वीडियो टास्क देने के लिए मुझे सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन कॉल पे सेट कर लो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। थैंक यू फॉर वॉचिंग।